हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो? आज मैं बना रही हूँ दही भल्ले, मैंगो दही भल्ले। इसके लिए 250 ग्राम उड़द की दाल ली है, सफ़ेद वाली, उसको रात को भिगो कर रख देंगे। भिगो कर धो कर रख देंगे, सवेरे नहीं धोना है उसको। अब सवेरे दाल को मिक्सर में पीस लेंगे। थोड़ा पानी भी डालेंगे। एक बार फेंट लिया है उसको, थोड़ी अभी दाना दाने थोड़ा पानी और डालेंगे। फिर से फेंट लेंगे। अब एक थाली में निकाल लेंगे। अब इसको हाथ के तले से फेटेंगे, 15 मिनट तक फेटना है। जितना ज्यादा फेटेंगे उतना स्मूथ दही भल्ला आएगा। धीरे धीरे हल्का होने लग जाएगा ये बैटर और फूलने लग जाएगा। आपको अगर ज़्यादा फेंटना है फेंट सकते, 20 मिनट तक भी फेंट सकते हैं। जितना ज़्यादा फेंटेंगे उतना स्मूथ आएगा। ये भी हो चुका है, 15 मिनट हो गए। अब इसको पानी में डाल के देखते हैं। अब ये तैर रहा है, अभी अपना बैटर तैयार है। मैंने थोड़ी देर रख दिया था, फिर और फूल गया है वो। अभी उसमें चुटकी भर खाने का मीठा सोडा डालेंगे और नमक डालेंगे स्वादानुसार। तेल गरम करने के लिए रख दिया है मैंने। अभी दही बल्ले बना लेंगे। तेल में मूंगफली का यूज करती हूँ, बहुत ही अच्छा लगता है वो, और खाने में टेस्ट अलग आता है मूंगफली के तेल से। अभी तैयार हो गए भल्ले, निकालेंगे, डायरेक्ट पानी में डालेंगे।
ऐसे पानी में ही रहने देना है उसको आधा घंटा घंटा भर। पानी में रहने से वो बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं। दो मैंगो का टुकड़े लिए मैंने, इसको मिक्सर में फेंट लेंगे। छह टेबलस्पून शक्कर डालेंगे। आप अपने हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं। इसे फेंट लेंगे। बहुत ही स्मूथ करना है इसको। अब 400 ग्राम दही डालेंगे इसमें। एक पाव दही बनने के लिए 700 ग्राम दही लगती है, 700 750 ग्राम। तो इसमें 400 ग्राम डाल रहे, बाकी काम है ना इसके लिए। अभी से फेंट लेंगे। इलायची वगैरह कुछ भी नहीं डालना है इसमें, सिर्फ मैंगो का ही फ्लेवर देना है। थोड़ा पानी डालेंगे। फिर से फेंट लेंगे। अभी दही बल्ले को धीरे धीरे निचोड़ लेंगे, पानी को हल्के हाथों से निचोड़ना है। ऊपर से मैंगो वाली दही डाल देंगे। एकदम स्मूथ बनाए। ऊपर से चेरी डालेंगे। ऊपर से ड्राई फ्रूट भी डालेंगे। ड्राई फ्रूट जितना ज्यादा डालेंगे उतना अच्छा लगता है खाने में। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो, लाइक शेयर और कमेंट करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
तैयार है दही भल्ले, मैंगो दही भल्ले। थैंक यू, धन्यवाद।